ରାଜ୍ୟରେ ଚାଷୀମାନେ ବିଭିନ୍ନ ସମସ୍ୟା ଦେଇ ଗତି କରୁଥିବା ବେଳେ ଏ ନେଇକି ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ଚାଷୀଙ୍କ ଆନ୍ଦୋଳନ ହେଲେ ମୁଣ୍ଡ ଟେକୁଛି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ପେଟି ପ୍ରୋକ୍ୟୁରମେଣ୍ଟ ହେଉଛି ତାର ଗୋଟେ ଅଡିଟ୍ ହେବା ପାଇଁ ସି ଜି ତରଫରୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାରକୁ ଚିଠି ଲେଖିବା ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଗାଣ ନିଗମ ମଧ୍ୟ ସବୁ ସିଏସ୍ଙ୍କୁ ଚିଠି ଲେଖିଛନ୍ତି। ତ ପ୍ରକୃତିରେ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଚାଷୀଙ୍କର ସମସ୍ୟା କେଉଁଠି ରହୁଛି, ମଣ୍ଡି ଭିତ୍ତିଭୂମି ଠିକ୍ଠାକ୍ ଅଛି କି ନାହିଁ, ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି ଚାଷୀ ନେତା ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା କୃଷକ ସମନ୍ୱୟ ସମିତିର ଆବାହକ ଅଶୋକ ପ୍ରଧାନ। ଆସନ୍ତୁ ସିଧାସଳଖ କଥା ହେବା। ଆଜ୍ଞା, ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍କୁ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆମେ ଦେଖୁଛୁ କେବଳ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ନୁହଁ, ଉପାନ୍ତରୁ ଆପଣଙ୍କର ଦକ୍ଷିଣ ଓଡ଼ିଶାରେ ହେଲେ ଚାଷୀଙ୍କର ବିଭିନ୍ନ ସମସ୍ୟା ରହିଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ମଧ୍ୟ ମଣ୍ଡିର ଭିତ୍ତିଭୂମି ଠିକ୍ଠାକ୍ ହୋଇପାରିଲାନି, ଏନିକିରେ କ'ଣ କହିବେ? ନାଇଁ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବହୁତ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରଶ୍ନ। ଯେନ୍ ରାଜ୍ୟରେ ଆମର 60-70% ଲୋକ ଆଜି ବି ଚାଷ ଉପରେ ନିର୍ଭରଶୀଳ, ସେହି ଜାଗାରେ ଆପଣ ଯଦି ମାନେ ଭିତ୍ତିଭୂମିର ମାନେ ପ୍ରସ୍ତୁତି ନାଇଁନ, 20 ବର୍ଷ ହେଲାନ ଧରାଯାଉ ମାନେ ସରକାରୀ ସ୍ତରରେ କିଣାବିକା କରୁଛନ୍ ଆପଣମାନେ, କିନ୍ତୁ ଆପଣ ଗୋଟେ ଭିତ୍ତିଭୂମି ତ ଆବଶ୍ୟକତା, ଗୋଦାମ ଘର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, ମଣ୍ଡିର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, ପରଚେଜିଂ ସେଣ୍ଟରର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, କି ଆପଣଙ୍କର ମାନେ ସମସ୍ୟା ତ ଆପଣ ଶୁଣିବେ ଯଦି ପ୍ରୋକ୍ୟୁରମେଣ୍ଟର ତ ତଲୁ ଉପର ତ ସମସ୍ୟା, ଯେନ୍ ଗନି ବ୍ୟାଗ୍ ସମସ୍ୟା ଯେନ୍ଟା ବସ୍ତା ବୋଲୁଛନ୍, ସେଟା ଗୋଟେ ବଡ଼ ଇସ୍ୟୁ ଓଡ଼ିଶାରେ, ସବୁଥିରୁ ବଡ଼ ଇସ୍ୟୁ। ତାପରେ ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଇଟାକେ ଜଟିଲ କରିବାକେ ଯାଇକରି ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ସେଟାକେ ଏନ୍ତା ନୀତି ନିୟମ ମାନେ ତିଆରି କଲେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ରହିକରି, ଯେଟା ସମାଧାନର ରାସ୍ତା କାଣା ଫିଟିବା ସେ ଜଟିଲ ହେତେ ଗଲା। ସେ ପରିସ୍ଥିତିରେ ମାନେ ଆପଣ ଧରାଯାଉ, ମୁଁ ଗୋଟେ ଛୋଟ କଥା କହୁଛି, ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲାର ଧରାଯାଉ ମାନେ ଉତ୍ପାଦନ ଆପଣ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ସାଙ୍ଗେ କେନ୍ଦ୍ର ସମାନ ହେବା, ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ଉତ୍ପାଦନ ଯାଜପୁର ସାଙ୍ଗେ କେନ୍ଦ୍ର ସମାନ ହେବା, ଇମାନେ ଯେ ଇଟାକେ ଗୋଟେ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲାଇଜ୍ କରିଦେଲେ କିଛି ବର୍ଷ ଧରିକିରି, ଆଉ ସେଇଟା ସେମାନେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ ଇଟାକେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରୁଛନ୍। ଆରେ ଚାଷୀ ଅଲଗା, ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ଅଲଗା, ଜଳବାୟୁ ଅଲଗା, ଜମି ଅଲଗା, ସମାନ କେନ୍ଦ୍ରକରି ଗୋଟେ ୟୁନିଫର୍ମିଟି ଆଗ କାଣା ହେଉଥିଲା ସେଇଟା ମାନେ ଜିଲ୍ଲା ୱାଇଜ୍ ସେମାନେ ଯେନ୍ଟା ଥିଲା ଡିଡିଏଙ୍କର କ୍ରପ୍ କଟିଂ ରିପୋର୍ଟ ଆଧାରରେ ସେଇଟା ସ୍ଥିର ହେଉଥିଲା ସେ ହିସାବ, କିନ୍ତୁ ଆଜି ଯେନ୍ କଥାଟା ଆପଣ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା କହିଲେନ, ମୁଁ ତ ଗୋଟେ ମୂଳ ପ୍ରଶ୍ନଟେ ପଚାରୁଛେ। ଆମେ ଗୋଟେ ହ୍ୱାଇଟ୍ ପେପର୍ ଲାଗି ବି ଡିମାଣ୍ଡ 15 ବର୍ଷ ହେଲା କରୁଛୁ, ଯେ ଯେନ୍ ମଣ୍ଡି ହ୍ୟାଣ୍ଡଲିଂ ହେଉଛି, ଯେନ୍ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କର ଏତେ ବଡ଼ ଆମାଉଣ୍ଟ ଆସୁଛି ରାଜ୍ୟ ସରକାରକେ ଏ ମଣ୍ଡି ବାବଦରେ, ସେ ପଇସା ଓଡ଼ିଶାର ସେମାନେ ବତାବେ ସରକାର, ଯେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଯେ ସେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେ ପଇସାଟା ଯାଉଛି କେନାଡ଼େ, କେଡ଼େ ବଡ଼ ଦୁର୍ନୀତି ଦେଖନ୍ତୁ। 100 କୋଟି ଟଙ୍କାର ଆଜି ଯଦି 20 ବର୍ଷ ଧରି ଧରିବେ, ମୋତେ ତ ଲାଗୁଛି ଏ ଯେତେ ମନ୍ତ୍ରୀ ହେଇଛନ୍ ଏ 20 ବର୍ଷ ଧରିକିରି, ଆଉ ଖାସ କରି ଯେତେ ସଚିବ ଅଛନ୍, ଏମାନେ କାଠଗଡ଼ାକେ ଘିଚି ହେଇଯିବେ ହିଁ ଯିବେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେହେତୁ CAG ମଣ୍ଡି ଅଡିଟ୍ କରିବ 24ଟା ପଏଣ୍ଟକୁ ନେଇକରି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଗାଣ ନିଗମ ତରଫରୁ ହେଲେ CSO-ମାନଙ୍କୁ ଚିଠି ଲେଖା ହେଇଛି। ଆପଣ ଯେଉଁ ଗୋଟେ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା କହୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁ RMC କଥା କୁହନ୍ତୁ କିମ୍ବା ପ୍ୟାକ୍ସ କଥା କହୁଛୁ, ତାର କମିଶନ ପଇସା ସେ ଇନଫ୍ରାଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଦିଗରେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା କଥା, କୋଟି କୋଟି ଟଙ୍କା ସେମାନେ କମିଶନ ଆକାରରେ ପାଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ସେଇଟା ଖର୍ଚ୍ଚ ହୋଇପାରୁନି। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ CAG ଯେଉଁ ମଣ୍ଡି ଅଡିଟ୍ କରିବ 24ଟା ପଏଣ୍ଟକୁ ନେଇକରି କରିବ, ତ ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟେ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ବଜାୟ ରହିବ ବୋଲି ଲାଗୁଛି କି? ଏବେ ଗୋଟେ ବହୁତ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ତଥ୍ୟ ଉଜାଗର ହେଉଛି ଯେ ପୁରା 15ଟା ଜିଲ୍ଲାରେ ଭିତ୍ତିଭୂମି ହିଁ ନାହିଁ। ସେ ସରକାର ଯଦି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ସେ ମଣ୍ଡି ହ୍ୟାଣ୍ଡିଂ ବାବଦରେ ସେ ଯେନ୍ ପଇସାଟା ଦେଲେ ସେଥିରେ ସବୁ ଇନକ୍ଲୁଡ଼ ହେସି, ଶ୍ରମିକ ହେସି ସେଥିରେ, ବସ୍ତା ହେବା ସେଥିରେ, ବହୁତ କିଛି ଜିନିଷ ଅଛି। ଆପଣ ଯେନ୍ କଥାଟା କହିଲେ ମାନେ ଯଦି ଭାବେ ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା 100 କୋଟି ଉପରେ, ସମ୍ବଲପୁର ଜିଲ୍ଲା ବି ପାଖାପାଖି 30-40-50 କୋଟି ଟଙ୍କା, ସାରା ଓଡ଼ିଶାରେ ଯଦି ଦେଖିବେ ଗଞ୍ଜାମ ବି ଅଛେ, ସେ ଯେନ୍ ପଇସାଟା ଅଛେ, ସବୁଥିରୁ ବଡ଼ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କଥା ହେଲା ଯେ ଇମାନେ ଯେନ୍ଟା ଖର୍ଚ୍ଚା କରବାର ଯେନ୍ ତାର ହେବାର ଉଚିତ ଥିଲା, ସେ ଖର୍ଚ୍ଚା କରବାର ଜାଗାରେ ଇମାନେ ମାନେ ଯଦି ଯିଏ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ ରହିଲା, ଧରାଯାଉ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଅଧ୍ୟକ୍ଷ, ସେ 5000 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରିପାରୁଥିଲେ, RMC ସେକ୍ରେଟେରୀ ଗୋଟେ 500 ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରିପାରୁଥିଲେ। ତ କିନ୍ତୁ ଇମାନେ ଯେହେତୁ ପଇସା ପାଉଛନ୍, ସେଇଟା ସେମାନେ ଗୋଟେ ଦେଖାବେ ମାନେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରକେ ଯେ ଆମେ ପଇସା ଇ ଲେଭେଲ୍ କର, ମାନେ କାଣା ହେଲା ଗୋଟେ ଫେକ୍ ବିଲ୍ସ ସବୁ ଇମାନେ ଦେଇଛନ୍ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର। କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବି ଟିକେ ସଜାଗ ହେବାର, 100 କୋଟି ଟଙ୍କା ତୁମେ ଦେଉଛ, ସେ ପଇସାଟା ପ୍ରକୃତରେ ମଣ୍ଡିକେ ଯାଉଛେ, ମଣ୍ଡି ହ୍ୟାଣ୍ଡେଲିଂରେ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉଛି କି ନାହିଁ, ଆପଣ ଯେ 24ଟା ପଏଣ୍ଟ କହିଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ମଣ୍ଡି ଅଡିଟ୍ ହେବ, ତ ମଣ୍ଡି ଅଡିଟ୍ ହେଲା ପରେ ଅନେକ ତଥ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିବ ବୋଲି ଲାଗୁଛି କି? ନାଇଁ ଦେଖୁନ୍, ଗୋଟେ ସରକାରୀ ରିପୋର୍ଟ ଆଏ,
किंतु आमर गोटे व्यक्तिगत भाव मोर गोटे नवेदन खास कर केन्द्र सरकार को जे एटलिस्ट माने आज नहीं तो बहुत वर्ष आगू हबार थिला किंतु जदिओ एछन सचेतन हेछन इतरे केतनी केते फोकस हबार उचित इतरे राजनीतिर कथा नै ना। तो कृषक संगठन हिसाब रे आपण याको स्वागत करबे? निश्चित भाव स्वागत करमु किंतु तदंत माने निश्चित भाव इम्पार्शियल दरकार बेसिकली कारण इटा एडे बड़ स्कैम है जिनसे कि राज्यर प्रमुख लोक मैंने इनवल्व रे राजा थे ब्यूरोक्रेट्स थे राइस मिलर अच्छा हाँ बोले सी हिसाब मझे गोटे एंता स्कैम है आम मंत्री आ सचिव को प्रश्न कलु बरगड़ से 11 कोटी टंका 12 मस मंडी हैंडलींग बाबद मिलर मानक दे मंडी हैंडलींग के हाँ से जगार आपण को सीधा आसूचे धान सीधा जब मंडी हैंडलींग केना आला से जगह तो आमर कहबार मैंने ये गोटे बहुत गुरुत्वपूर्ण प्रश्न लेट्रे भी सरकार जेहेतु सीएजी के दौन आम आशा करूचु जे कम से कम ये बड़ स्कैम ओडार यहाँ सब बड़ स्कैम है सीटा हूँ तो शह शह कोटी टकर 20 वर्ष धरिकी तो से आम तो ह्वैट पेपर डिमांड करूँ कि एछेन कम से कम तार मैंने आम आशा करूचु जे यू दुर्नीतिर पर्दाफाश हाँ। तो आम आउ गोटे कथा देखुचे ओडिशा रे पाखापाखि 50 लक्ष चाषी अच्छा जदि आम पीएम किसान रे जदि देखा 40 लक्ष रु ऊर्ध चाषी अच्छा किंतु वर्तमान सुधा हेल्ले जो आप पी पास कौन आपण पेडी प्रोक्योरमेंट सिस्टम रे मात्र 15,42,000 चाषी सामिल हो पार्टी अगर चाषी मैंने सामिल हो पार ना तो आप भावुंत कि जो ग्राउंड लेवल चाषी मैंने MSP दर से धान उचित मूल्य पाइबा कथा चाषी मैंने वंचित होती इटा तो सबुथ बड़ गुरुत्वपूर्ण कथा इटा तो हूँ ओडिशार विड़म्बना जी आप अन्य राज्य मानके जाऊँ आम पंजाबी बहुत बुलीचु हरियाणा बुलीचु आप पश्चिम उत्तर प्रदेश बुलीचु इे छत्तीसगढ़ बुलीचु अरे से जुड़े मॉडल भारत वर्ष पंजाब मॉडल और छत्तीसगढ़ मॉडल छत्तीसगढ़ नुआ राज्य तार भित्तिभूमि किसी ना न ओपन फिल्ड से माने संग्रह करुचन आ जेन क्षति हेबा जेहेतु खुला ये से चाषी के ना कर सरकार की तंगर जन संस्था माने जन माने कमिशनर कथा आपण कहले से माने सेके बहन करछन फरेज पंजाब रे से माने एते भित्तिभूमि तैयार करछन 50 वर्ष धरिकि जे सेतरे हॉल रे धरिकि जे जदि बलद गाड़ी रे भी जाउछन बोले से मानकर पान पीबार माने बलद मानकर पान पीबार व्यवस्था करछन आम तो मनुष्यर पान पीबार व्यवस्था आज तक ना कर पारना तो आम ये प्रश्नटा आम ये आप पचरौछन प्रकृत रे ये भित्तिभूमि जिते बेल तक आप नाई तैयार करें इटा इगे इटा चलीजे इटा आमको लगुचे गोटे बड़ षड़ चाषी मान विरोध इगे इतने ओडिशा रे 17,000 कोटी टंकार गोटे प्रोक्योरमेंट ये अच्छे 17,000 कोटी कम नुहे किंतु 15,00,000 गोटे तथ्य दौन 15,42,000 ओडिशा रे कारण 15,42,000 जदि आप अच्छे चासी माने हेले से माने कांग्रेस रजिस्टर करने पले आपन से नीति नियम के देखबे टोकनटा भी से माने से हिसाब करिछन आउ खास कर रजिस्ट्रेशन रे सबुत बड़ आमको कहा जाउ जे अगस्ट मासे अगस्ट 15 तक तुम्हें दियो रजिस्ट्रेशन अरे से चासी तो बिचरा धान रुए नुए केन जमी पड़िया पड़वा केन जगह पान पियागो हेबा से नाई जानी आ से जगह आपन करी करी गुटे कागज पत्र कार्यक्रम चासी के हैरान करी चासी बाध्य हेबा जेन उत्पादन होगा आप भाव एत ह्यूज अमाउंट किंतु सेटा केन खिजबा कागज पत्र रे सेटा दलाल मानकर माध्यम रे आमे देखुतलो गत वर्ष हले आपण चासी संगठन तो धरि करी विभिन्न राजनीतिक दल आपण पश्चिम ओडिसा टू धरि करी पर आपण उपांत अंचल रे गुटे चासी कर भितरे गुटे आंदोलन तेजी तरह रास्ता रो खले करथिले तो गुटे कथा कहंतु जे गत वर्ष हले पाखा पाखी 2 लक्ष चासी से माने धान बिकी पारिलेनी तो राज्य सरकार गोटे हिसाब से कहते जो मैंने रजिस्ट्रेशन करूँ धान किणी कि जो मैंने रजिस्ट्रेशन करेरीफाइड फार्मर तांकठ गत वर्ष किणा ही पारे जदि आम ए बर्ष तथ्य देखु तो आम कृषि मंत्री जिला कथ कहतु कि समवाय मंत्री कथ कहतु कि मुख्यमंत्री जिला गंजाम जिला कथ कहतु जिते चाषी रजिस्ट्रेशन करते धान तार जब आम कलेक्शन करवा कथा बहुत नगण्य होनेक्रे आप कौन कह इरा इरा बोधे मते लागुजे सबुथरु गुरुत्वपूर्ण प्रश्न आमे खाली गुटे कथा कहूँ हाँ आमे गुटे कथा कहूँ जे आपन जेन कथाटा कहले एटली जेते तुम्हें रजिस्टर फार्मर ताकनु तो तुम्हें धानटा किण भल कर
छाड़ी दौन से जेन गैपटा रोचे से तो एक बार गतानुगतिक कथा से स्कैम मुझे कहली कि रेजिस्ट्रेशन करब तुम्हें चाषी के बाध्य कल तुम अगस्त मस को कह केते देवा चाषी रेजिस्ट्रेशन कला सब ठीक तारे तुम चाषी के ये करुछ इटा तार दुखपूर्ण कण अच्छे से ओडिशार विड़म्बना शेष गोटे आप गोटे प्रतिक्रिया नाक चाहिए जेहेतु राज्य सरकार तो कौन निजे जोगाण मंदिर कहते राज्य सुरखुरु भाव में धान किणा बेका चली कि आम ग्राउंड में जी आम देखा मैं जो स्टाटिस्टिक देखु तार गोटे उल्टा चित्र देखा पाच बर्तमान भी जो धरण धान तमें किणा बिका होगा कथा से किणा बिका होनेक जगार एवं चाषी आंदोलन तेजी आपन गोटे अल्टिमेटम दौरान सरकार को पश्चिम ओडिशा कृषक संगठन तरफ जे तुरंत चाषी समस्या समाधान करूँ राज्य सरकार बोले तो ये आप कौन कह सब बड कथा हूँ यहाँ जे आम जेन केन्द्र राज्य सरकार जे नीति नियम भुवनेश्वर से बसिक बनाऊन से आत्मघात हो पारे डालुआ ये जेनटा कि ओडिशार भातहां कौन बरगढ़ संबलपुर सोनपुर कथाटे कौचे से जगार कि गंजाम भी है से जगार बहुत चाषी मान बंची थे सब थ्रु दुर्भाग्य है मानने अनसीजनाल जेन रेन वर्षा अदिनिया वर्षा द्वितीय सरकार को जेन नीति जे 15 दिन डालुअर 15 दिन भितर चाषी क्षेत्र रहीगला धान मर धान बड़ी दुखर कथा अच्छे से मंडी व्यवस्था तो पछे आसवा से धान आनी पंद्रह दिन गोटे रेस्ट्रिक्शन लगवार तुम्हें किए अच्छे तो जेहेतु राज्य सरकार निजे नीति नियम करुछंती नवेम्बर एक तारीख रु आप मार्च एक तारीख पर्यटन तो पाखापाखि 151 दिन तमें मंडी खुलवा कथा कि आम अनेक जगह देखुचु कौटी 100 दिन खुलू कौटी 90 दिन खुलू तो ये हिसाब से जदि देखिए निजे गत वर्ष गोटे केन्द्रीय टीम हेल्ले रिपोर्ट से दर्शाई जिते दिन मंडी ओडिशार खुलवा कथा से खोला होनी बोली तो ये चलित वर्ष जेहेतु बर्तमान पंचायत इलेक्शन चली गोटे ग्रामांचल गोटे चाषी भितर गोटे मुद्दा रोचे चाषी समस्या इथर सब जोर रोचे आम गाँ को चल अभियान गोटे कही लोक भितर रिश्मीटा आम देखल आ सब आश्चर्य लगे महिला मान जेन संख्यार से मैंने बैठक मानके आस तो कितु से रिश्मीटा जब भोट ये मानने जेन एस्टाब्लीशमेंट एगेन्स्ट जा भोटिंग हवा बेले जाना पड़वा जे कण कि रिश्मित अच्छे लोक मान भर मैंने यहाँ गोटे ग्रहणीय हाँ क्या चाषी एत कष्ट कला आपंता नियम कले मिडिल मैन आ कि ब्यूरोक्रेट्स आ कि पॉलिटिशियन के सुहाबा चाषी के सेटा नहीं सुहाए गला वर्ष ये डालुअर एत चाषी वंचित हो गले खरीफ रही एंता नीति नियम आप तो यहाँ कण ये निश्चित भाव आम सहित थे पश्चिम ओडिशा कृषक संगठन आवाहक अशोक प्रधान कहवा कथा है राज्य सरकार जिते चाषी को गुरुत्व देवा कथा से गुरुत्व दौना बर्तमान जो मंडी ऑडिट हे से जी द्वारा ताकू से स्वागत करी मानले गोटे से अपील करे एक ग्रामांचल से मुद्दा को उठाऊँ केमी मंडी अव्यवस्था रोचे तो देखा जाऊ राज्य सरकार जो चाषी असंतोष लग रही यापर नहीं रोक केबे लगे पार्टी संबलपुर कैमरा पर्सन अजित पंचोज सहित सुरेंद्र बारिक अर्गस न्यूज़।